दोस्तों ये बूढ़ा गरीब आदमी इस बांस को इतने बड़े हथियार से काटकर अपने लिए बबल बना लेता है, लेकिन इसके बनाए हुए बबल से बुलबुले नहीं निकलते हैं। तभी एक और आदमी बढ़िया वाला बबल लेकर के आता है और उस गरीब को दिखाकर बबल उड़ाने लगता है। जब गरीब बूढ़ा आदमी इसके बबल को लेता है तो वह आदमी इससे बबल लेकर उसका मजाक बनाकर वहाँ से चला जाता है। तभी उसका बेटा ये सब देख लेता है, उसे कतई बुरा लगता है। ऐसे में वो एक मस्त लकड़ी का टुकड़ा लेता है, उस पर आरी चलाकर मस्त कलाकारी करनी शुरू कर देता है। दोस्तों ये लड़का अपने पिता के लिए कुछ तो कमाल करके देने वाला है। इसमें बड़ी ही सावधानी से इलेक्ट्रिक चीजें और पंखी लगाता है और अपनी कलाकारी को अंजाम देता है। दोस्तों अगर आप भी अपनी माँ से सच्चा प्यार करते हैं तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों सच में ये लड़का अपने पिता के लिए एक इलेक्ट्रिक बबल बनाकर दे देता है, जिसके बाद वह बुलबुले उड़ाने लगता है।